सो हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी। तो गाइज़ आज मौसम चेक करो कितना बढ़िया हो रहा है। तो गाइज़ आज बात ये है कि मैं अपने फ्रेंड को ड्रॉप करने के लिए जा रहा हूँ गांधीनगर की साइड। से कुछ काम था तो मैंने सोचा मैं ही ड्रॉप कर आता हूँ। तो अभी पहले जाएंगे हम कैलाश नगर, उसके बाद जाएंगे गांधीनगर। यार ट्रैफिक कैसे मिल जाता है यार, इतना ट्रैफिक है यार। अरे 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 अभी अंकल उड़ जाते भाई, एकदम से आगे आ गए। लेकिन कुछ भी कहो, मौसम बढ़िया हो रहा है। देखा तुम्हारे भाई को कितनी अच्छी बाइक चलानी आती है, 12 साल हो गए चलाते हुए। अब थोड़ा खाली खाली रोड हो गया ना, तो ज़्यादा मज़ा आता है चलाने में बाइक। सुबह के टाइम में ट्रैफिक नहीं पसंद, चलो दोपहर में मिल जाए या रात को मिल जाए, सुबह के टाइम नहीं मिलना चाहिए बस। भाई जब मेरी बाइक जो है बुलेट, वो अभी मतलब वो घर पे खड़ी हुई थी, मैंने सोचा चल निकल की बाइक से छोड़ाते हैं, तो इसलिए मैं अपाची ले आया। बंदा मैं अपने वही क्लासिक 350 रहा था। उसके ऊपर भी बनाएंगे, जल्दी बनाएंगे। उसे अभी धोना भी बाकी है ना, थोड़ी गंदी भी हो रही है वो, ज़्यादा थोड़ी नहीं ज़्यादा ही गंदी हो रही है। तो अभी उसको थोड़ा साफ वगैरह करेंगे, वॉशिंग पे ले जाएंगे उसे, फिर उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे। अब 2 मिनट की दूरी पे कैलाश नगर आ गया, 2 मिनट के 1 मिनट की दूरी पे। ये ई रिक्शा वाले ना हटते नहीं हैं आगे से। इस कमेंट बॉक्स में बताना तुम्हारे साथ कोई सीन हुआ है ई रिक्शा को लेकर। कभी ई रिक्शा में तुमने ठोकी है बाइक, या ई रिक्शा वाले ने तुम्हारे में ठोकी हो, कुछ भी इंसिडेंट हुआ हो कमेंट बॉक्स में बताना। रोड पे तो हर किसी के साथ हो रखा होता है, या किसी ने बाइक ठोकी हो, कुछ भी। रेड लाइट आ गई यार, ग्रीन है फिर भी लोगों ने जाम लगा दिया। तो गाइस मैंने उसे अभी ड्रॉप कर दिया, अब मैं जा रहा हूँ वापस घर। जिस काम के लिए आए थे वो हो गया। अभी मैं सिर्फ चाय पी कर ही आया था, अब घर पे जाके सही से नाश्ता करूँगा। अब भाई चेक करो यार, मौसम कितना बढ़िया हो रहा है। ऐसा मौसम जब होता है ना, जैसे खाली रोड होता है, मन करता है दिल्ली के बाहर निकाल दो सीधे पंजाब, वहाँ पे उत्तराखंड, हिमाचल, पंजाब तो दूर हो गया, हिमाचल उत्तराखंड या फिर लद्दाख सीधे। यार अपने लोहे का पुल पुराना नया वाला जो बन रहा है,
यहाँ की मुर्गा मार्केट आ गई, यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा स्मेल होती है, इसलिए हम जल्दी से निकाल लेते हैं यहाँ से बाइक। अरे फिर ट्रैफिक आ गया यार। एक तो वैसे ही पतला सा रोड है, उस पर इतने सारे ई रिक्शा हो जाते हैं कि बस क्या कहता है। अब आ गया शास्त्री पार्क। अब पुश्ते वाला रोड आ जाएगा इसके बाद। फर्स्ट पुश्ता, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, या ये रहा अपना शास्त्री पार्क। और मेरे लेफ़्ट साइड में वही वाला फ्लाईओवर है, मतलब एंट्री है उसकी, जो दिल्ली टू देहरादून जा रहा है। आप ऊपर देख सकते हो मेरे। बट ये पता है पूरी तरीके से ना, मतलब बन तो गया पर स्टार्ट पूरी तरीके से नहीं हुआ। अभी अब वहाँ जाओगे उत्तराखंड तो ये बीच बीच में नीचे उतार देगा फ्लाईओवर से, फिर पुराने रास्ते से ये मिला देगा, फिर वापस ऊपर चढ़ा लेगा, फिर वापस उतार देगा, तो ऐसे चलता रहेगा। तो अभी पूरी तरीके से बना नहीं है। दिल्ली से तो सही से बन गया, पर उत्तराखंड में जाके ना दिक्कत आती है थोड़ी। ये पुराने रोड में मिला देता है अभी भी। तो जब तक प्रॉपर नहीं बन जाता, जब एक बार बन जाएगा ना फिर चलेंगे इसके ऊपर से। बाइक अलाउ ही नहीं है, कार ही है सिर्फ अलाउ, 4 व्हीलर। तो 4 व्हीलर से ही चलेंगे। फिर एक के बाद धड़ाधड़ लोग आएंगे भाई उत्तराखंड के। गाइस अपनी ना फेवरेट बाइक ना कमेंट बॉक्स में ना वो करना कमेंट करना, कौन सी बाइक है तुम्हारी फेवरेट। स्पोर्ट्स बाइक फेवरेट है या क्रूज़र। तो बस मैं अपने घर जा रहा हूँ अभी। बाकी ब्लॉग को करते हैं यहीं पर ही एंड। अच्छा लगा तो सब्सक्राइब और लाइक कर देना गाइस। अगर नए बंदे हो तो लाइक करके जाना, देख लो। तो गाइस चलो बाय बाय, मिलते हैं अब नेक्स्ट ब्लॉग में। बताना कौन किस तरह के ब्लॉग चाहिए आपको, किस तरह के पसंद है। और बाकी लाइक वगैरह कर देना, सब्सक्राइब कर देना, कमेंट कर देना, बस इतना ही कर देना। चलो बाय।